हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू समाधान एजुकेशन। आज हम लोग बात करेंगे यूपी ट्रिपल एस सी जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट के बारे में। तो सबसे पहले आप हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चैनल पर अपडेट रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। तो हम लोग बात करते हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी जूनियर असिस्टेंट का टाइपिंग टेस्ट पास आपको कैसे करना है। आज हम इसका फुल डिटेल बताएंगे आपको। तो देखिए, इस यूपी ट्रिपल एस सी जूनियर असिस्टेंट भर्ती ये फॉर्म कब फिलअप हुआ था? 2019 में हुआ था। तो ये भर्ती कब की? 2019 की। बट इसका एग्जाम डेट का हुआ था 4 जनवरी 2020 को एग्जाम हुआ था। तो पहले इसका फुल डिटेल देख लीजिएगा, इसके बाद हम लोग टाइपिंग टेस्ट के बारे में बात करेंगे। देखिए, इसका रिटन एग्जाम जो हुआ है वो हमारा 65 मार्क्स का है। 65 मार्क्स का, और जो आपको एकेडमिक मार्क्स मिलेंगे वो 30 मार्क्स मिलेंगे, और स्पोर्ट्स को 5 मार्क्स मिलेंगे। तो टोटल हमारा कितने मार्क्स का? टोटल हमारा 100 मार्क्स का है। तो इसका कट ऑफ कितना आपका बन रहा है? तो कट ऑफ के लिए मैंने पहले वीडियो बनाया था, तो उसका मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। आप जाके वहाँ पहले अपना कट ऑफ देख लीजिएगा कि उसके बीच यदि आपके मार्क्स बन रहे हैं तो आप टाइपिंग करना स्टार्ट कर दीजिएगा। तो पहले क्या करना है, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक में अपना कट ऑफ देखना है, इसके बाद टाइपिंग स्टार्ट करनी है। तो और आप हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो आप हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। तो हम लोग बात करते हैं टाइपिंग टेस्ट के बारे में। तो हम लोग बात करते हैं टाइपिंग टेस्ट के बारे में कि आपको जूनियर असिस्टेंट का टाइपिंग टेस्ट पास कैसे करना है। तो देखिए, हिंदी में टाइपिंग होगी 25 WPM की, और इंग्लिश में होगी 30 WPM की। तो ये नहीं आप सोचे कि हमको स्पीड इतनी ही बनानी। आप जब 40 करेंगे तो मुश्किल से आपकी 30 आएगी। तो आपको लेके चलना है 40 से 50, और 25 के लिए आपको 40-45 लेके चलना है। जब आपकी स्पीड उतनी होगी तब आप 25 तक पहुंचेंगे। तो देखिए, आपकी हिंदी की टाइपिंग टेस्ट होगा 5 मिनट के लिए। कितने? 5 मिनट के लिए होगा। और इंग्लिश का भी आपका 5 मिनट का होगा। दोनों एक ही साथ होंगे। पहले आपका हिंदी हो जाएगा, इंग्लिश हो जाएगा, इंग्लिश हो जाएगा, हिंदी हो जाएगा। और देखिए, टाइपिंग टेस्ट हमारा किस पे होगा? डेस्कटॉप पर। किस पे? डेस्कटॉप पर टाइपिंग होगी। तो आपको डेस्कटॉप पर ही टाइपिंग करनी है। और कुछ लोग समझ रहे होंगे कि लैपटॉप पर, तो लैपटॉप पर टाइपिंग नहीं होगी। लैपटॉप पर टाइपिंग नहीं होगी, डेस्कटॉप पर होगी। टाइपिंग हमको किस पे करनी है? डेस्कटॉप पर। तो आपको प्रैक्टिस करना है। तो देखिए, इंग्लिश टाइपिंग के लिए नो डाउट, इंग्लिश टाइपिंग के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं, बट आपको हिंदी के लिए देखना है कि हिंदी टाइपिंग की प्रैक्टिस कैसे करनी है, किस फॉन्ट पे करनी है। तो इसकी हम फुल डिटेल जानेंगे। तो देखिए, कुर्तीदेव या मंगल पर, कुर्तीदेव 010 पर करना है या मंगल पे करना है। और देखिए, मंगल पे फॉन्ट कितने टाइप्स होंगे? एक हमारा होगा गेल, गेल का होगा। एक होगा हमारा रेमिंगटन, CBI, एंड एक हमारा होगा इंस्क्रिप्टेड। तो देखिए, यदि आप कुर्तीदेव पर टाइपिंग करना स्टार्ट कर चुके हैं, आपकी स्पीड बन गई है, तो आप इसी पर कंटिन्यू करिए, कुर्तीदेव पर ही। और यदि आपने अभी स्टार्ट नहीं की है तो मेरा सजेशन यही होगा कि आप मंगल पर करिए। और वो भी मंगल पे किस पे करना है आपको? इंस्क्रिप्टेड पे। इंस्क्रिप्टेड पर करना है क्योंकि कुर्तीदेव पर कुछ अक्षर जो होते हैं उनके लिए कोड का यूज करना पड़ता है। जिससे हमारा थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है और थोड़ा टफ भी होता है। उन कोडों को, कुछ अक्षरों के लिए क्या करना पड़ेगा? आपको कुछ कोड यूज करना पड़ेगा। तो आपको वो कोड याद करना पड़ेगा। तो जिसने अभी टाइपिंग स्टार्ट नहीं की है, स्टार्ट करना चाह रहे हैं, तो वो क्या करेंगे? मंगल फॉन्ट पे करेंगे। मंगल फॉन्ट पे, और किस पे? इंस्क्रिप्टेड पर करेंगे। इंस्क्रिप्टेड पर करेंगे तो आपको गेल पर नहीं करनी है, और रेमिंगटन CBI पर भी नहीं करना है। ये मंगल फॉन्ट हमारा क्या होता है? ये हमारा एक यूनिकोड होता है। यूनिकोड होता है।
और देखिए आप जब टाइपिंग टेस्ट देने जाएंगे तो देखिए कैसे है। आपका ऐसे डेस्कटॉप होगा, यहाँ आपका कीबोर्ड होगा, ये आपका कीबोर्ड होगा। तो आप मैटर बहुत टफ नहीं आता है, बहुत इजी भी नहीं आता है, मीडियम लेवल का आता है। तो यहाँ आपका मैटर रहेगा जो आपको लिखना रहेगा। यहाँ क्या रहेगा, यहाँ मैटर रहेगा आपका, और ये आपका कीबोर्ड रहेगा। तो यहाँ से टाइप करना आपको मैटर देख के। और आपको कंफ्यूजन होगी कि इसमें एक्यूरेसी देखी जाती है, नेट स्पीड देखी जाती है। तो एक्यूरेसी पर डिपेंड नहीं है। देखिए एक्यूरेसी पर टाइपिंग टेस्ट ये डिपेंड नहीं है, आपको क्या करना, आपको नेट स्पीड बनानी है। क्या बनानी है, नेट स्पीड बनानी है। नेट स्पीड बनानी है वो भी मैं समझाती हूँ आपको नेट स्पीड कैसे बनानी है और क्या बनानी है। समझिए कि हमारी नेट स्पीड क्या होती है। नेट स्पीड देखिए, मान लीजिए आपने एक मिनट में आपने 50 वर्ड पर मिनट किया है और आपने 5 रॉन्ग कर दिए, आपके रॉन्ग हो गए। तो आपकी नेट स्पीड कितनी होगी, 45 होगी। तो कितनी होगी, 45 होगी। तो आपको यही करना है कि आप किसी भी तरह से आपकी, मान लीजिए आपको इंग्लिश में 30 और हिंदी में 25 नेट स्पीड होनी चाहिए। आपकी यदि 25 नेट, आप 24 भी करते हैं तो आप वहाँ से बाहर हो जाएंगे। इंग्लिश में आपने 29 भी कर दिया तो आप बाहर हो जाएंगे। तो आपकी नेट स्पीड, तो आपकी हिंदी में नेट स्पीड 25 होनी चाहिए और इंग्लिश में 30 होनी चाहिए। जब आप इंग्लिश में 50 के समथिंग करेंगे तभी आप 30 ला पाएंगे। आप हिंदी में भी कोशिश करिए कि 50 के समथिंग बना जाए। इसमें भी आप जब 50 के समथिंग करेंगे तभी आप 25 ला पाएंगे। तो आपको, आई होप आपको नेट स्पीड समझ में आ गया होगा कि नेट स्पीड क्या है। हमारी एक्यूरेसी डिपेंड नहीं करती है, इसमें हमारी नेट स्पीड देखी जाती है। आपको क्या करना है, जितना हो सके आपको गलत नहीं करना है, मतलब गलतियां नहीं करनी है, आपको मिस्टेक नहीं करना है। क्या करना है, आपको गलतियां नहीं करनी है, जितना हो सके कम करना है। मान लीजिए 1 2 3 4 हो जा रहे, ठीक है, बट आपको ज़्यादा से ज़्यादा गलतियां नहीं करना है। आप कोशिश करिए कि आपकी गलतियां ना हो। आपको, और देखिए आपको क्या करना है, तो आप कोशिश करिए कि आप बैक स्पेस का यूज ना करें। बैक स्पेस का यूज नहीं करना है, बैक स्पेस का यूज नहीं करना है। आप देखिए, आप बैक स्पेस का यूज नहीं करेंगे तो आपकी एक्यूरेसी सही होगी। क्या होगी, आपकी एक्यूरेसी सही होगी, आपकी एक्यूरेसी सही होगी। मान लीजिए आपने गलतियां नहीं की है, आपने बैक स्पेस, तभी आप गलती करेंगे तभी तो बैक स्पेस का यूज करेंगे। तो आपने बैक स्पेस का यूज नहीं किया है तो आपकी एक्यूरेसी सही रहेगी। आपकी एक्यूरेसी सही रहेगी तो आपकी स्पीड भी इंक्रीज होगी। क्या होगी, इंक्रीज होगी, आपकी स्पीड बढ़ेगी। आप मान लीजिए, जैसे मान लीजिए स्पीड है, आप टाइपिंग कर रहे हैं, आपने मान लीजिए स्पीड की जगह आपने यहाँ आई यूज कर दिया, ई लिख दिया, डी लिख दिया, बट अभी आपने इसको फुल नहीं लिखा है। स्पीड आई हो गया, मान लीजिए आई तक आप पहुँचे तो आपका ये रॉन्ग हो गया। तो आप यूज क्या करेंगे, आप इस पे बैक स्पेस लगाएंगे, यहाँ बैक स्पेस लगाएंगे, इसको कैंसिल करेंगे, तो आपका इतना टाइम वेस्ट हो जाएगा।
आप जैसे स्पीड लिख रहे हैं, आपने आई किया तो आप इसको बैक स्पेस यूज करेंगे, तब आपने सही कर दिया। लेकिन मान लीजिए आपने पूरा स्पीड लिख दिया है और ये कंप्लीट कर लिया है, इसके बाद आप इसमें गलती कर चुके हैं तो इसको सही नहीं कर पाएंगे, इसको सही नहीं कर पाएंगे। तो आज मैंने जो भी आपको पॉइंट बताए हैं कि आपको क्या नहीं करना है, बैक स्पेस का यूज नहीं करना है, आपको एक्यूरेसी डिपेंड नहीं करती, आपकी नेट स्पीड कितनी होनी चाहिए, आप सारी बातों का ध्यान रखिएगा तो आपकी स्पीड बनेगी और टाइपिंग टेस्ट भी आप आसानी से निकाल ले जाएंगे। आप ये मान लीजिए आप टाइपिंग टेस्ट देने जाते हैं, 5 ही मिनट का होगा, 5 मिनट का ही टाइपिंग टेस्ट होगा, उसमें आपको 10 मिनट नहीं देना। बट आप क्या करिए, आपको वहाँ नर्वस नहीं होना है, आप नर्वस नहीं होंगे। आप यदि नर्वस हो गए तो आप गलती कर जाएंगे। तो आपको जिस तरह से आप घर पे प्रैक्टिस करते हैं, जिस तरह आप घर पे टाइपिंग करते हैं, आपको बस वैसे ही मस्त होकर वहाँ टाइपिंग देनी है। कि आप सोचिए, ये नहीं करना कि अरे वाह मैं कहाँ टाइपिंग दे रही हूँ, आप बस यही सोचिए कि मैं घर पे ही टाइपिंग कर रही हूँ। आप उसी तरीके से वहाँ टाइपिंग करिए, आप हल्के मूड से और आराम से करिएगा, नर्वस होने की ज़रूरत नहीं है। जो जो मैंने बताया है आप उन पॉइंटों का ध्यान रखिएगा, आप अपनी स्पीड बनाएंगे। आपकी स्पीड मान लीजिए आप 30 से 50 तक पहुँचेंगे तो आप मान लीजिए कुछ मिस्टेक भी करते हैं, मान लीजिए आपने 10 गलतियाँ की हैं तो आप 40 तक तो पहुँच ही जाएंगे। बस 10 गलतियाँ करने के बाद 40 तक पहुँचेंगे तो आपकी स्पीड 40 हो जाएगी। बट आप ये नहीं नर्वस होकर आप वहाँ 25 ही गलतियाँ कर दें तो आप 25 ही रह जाएंगे। मान लीजिए आप इंग्लिश में आप 39 लेके आते हैं, 39 नहीं 29, इंग्लिश में आप 29 लेके आते हैं तो आप बाहर हो जाएंगे। आपको 30 से कम नहीं लाना है, 30 से कम आप बाहर, हिंदी में 25 से कम तो आप बाहर हो जाएंगे। आई होप जो मैंने समझाया आपको समझ में आ गया होगा। जो भी कंफ्यूजन हो आप हमको कमेंट करिएगा, मैं सॉल्यूशन बताने की कोशिश करूँगी। यदि अभी भी आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हमारे चैनल पर अपडेट रहने के लिए हम बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।